ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ସପ୍ତମ ଶ୍ରେଣୀ ଓଡ଼ିଆ ମିଡ଼ିୟମ ସପ୍ତମ ଶ୍ରେଣୀ ପ୍ରଥମ ବିଷୟ ପୂର୍ଣ୍ଣସଂଖ୍ୟା ବିଷୟର ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ 1.3 ପଢ଼ିବା। ତା ପୂର୍ବରୁ କିଛି ଦେଖିବା। ଦେଖ ତାହେଲେ ପୂର୍ଣ୍ଣସଂଖ୍ୟାରେ ଗୁଣନ ପ୍ରକ୍ରିୟା କ'ଣ କହିଲା। ଆମେ ସ୍ୱାଭାବିକ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୁଣନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଆଲୋଚନା କରିଛୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କରିବା, ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୁଣନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଦେଖ ପୂର୍ଣ୍ଣସଂଖ୍ୟା ତିନି ପ୍ରକାର, ଧନାତ୍ମକ, ଋଣାତ୍ମକ ଓ ଶୂନ, ବୁଝିହେଲା। ଏଣୁ ପୂର୍ଣ୍ଣସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରେ ଯେକୌଣସି ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆଲୋଚନା କଲାବେଳେ ଆମେ କ'ଣ କରିଥାଉ ଦେଖିବା। ଏଗୁଡ଼ା ଦେଖ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ସେମିତି ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଶୂନର ଗୁଣନ, ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ଶୂନ ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ବୁଝିଲା। କହିଲା ଏହିଭଳି ଛଅ ଗୋଟି ପର୍ଯ୍ୟାୟ ଉକ୍ତ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଉଚିତ। ତାପରେ ଦେଖାଗଲା ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ପ୍ରଥମକୁ ଟୁଡ଼ି କରି ଆଲୋଚନା କରିବା। ସ୍ୱାଭାବିକ ସଂଖ୍ୟା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଗୁଣନ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଆଲୋଚନା ବେଳେ ଆମେ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଆଲୋଚନା କରିଛୁ। ଏଠାରେ ଗୁଣନକୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟା ସହ ସେହି ସଂଖ୍ୟାର କ୍ରମିକ ଯୋଗ ରୂପେ ନିଆଯାଇଥିଲା। ଏଣୁ 5 × 3 ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ କ'ଣ ହେବ, 3+3+3+3 ବା 5+5+5, ବୁଝିଲା। ତା ମାନେ କ'ଣ ନା, ତିନିଟା 5କୁ ଆମେ ମିଶାଇବା ବା ତିନିଟା ନୁହଁ ପାଞ୍ଚଟା ତିନିକୁ ଆମେ ମିଶାଇବା ବା ପାଞ୍ଚଟା ତିନିକୁ ଆମେ ମିଶାଇବା, ବୁଝିହେଲା। 5 ଆମେ ମିଶାଇବା ବା 3 × 5 ଆମେ ମିଶାଇବା, ଫଳରେ ଏକ ଧନାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ମଧ୍ୟ ଉକ୍ତ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ସେହି ସଂଖ୍ୟାର କ୍ରମିକ ଯୋଗ ରୂପେ ନିଆଯିବ। ଯେମିତି ଦେଖ ଏଇଟା କଲ କି +5+4 ଗୁଣନ କଲ, ବୁଝିଲା। +4+4+4+4 କହିଲା, +8+4+4+4 ପୁଣି ଏଇଟା ହେଇଗଲା, +12+4+4 ହେଇଗଲା, +16+4 ହେଇଗଲା, 20, ବୁଝିହେଲା। ଦେଖ କେମିତି କରୁଛି ସେ ଗୁଣ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରି କରୁଛି। ଦେଖ ସଂଖ୍ୟାର କ୍ଷେତ୍ରଟା ଦର୍ଶାଇ ଦେଲା ସେ, ବୁଝିହେଲା। ପ୍ରତ୍ୟେକ 2 ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣଫଳ ଏକ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା, ବୁଝିହେଲା। ତାପରେ ଦେଖ ଖଟ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଶୂନର କିପରି ଗୁଣନ କରିବା। ଆମେ ସମ୍ପ୍ରସାରିତ ସ୍ୱାଭାବିକ ସଂଖ୍ୟା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଗୁଣନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆଲୋଚନା ବେଳେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଶୂନ ସହ ଏକ ଅଣଶୂନ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସମ୍ପାଦନ କରିଛନ୍ତି। ଯେମିତି ଜାଣିଛନ୍ତି 5 × 0 = 0, 0 × 3 = 3, ଯେମିତି +5 × 0 = 0, ଯେକୌଣସି ସଂଖ୍ୟା ସହ ଶୂନ ଗୁଣନ କଲେ ଆମେ ଶୂନ ପାଆନ୍ତି, ବୁଝିହେଲା। ଦେହ ଗରେ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, ଏଇଟା କେମିତି ଦେଖ, +5 × +5 = 4+5 + 5 = 20 ହେଇଗଲା, ବୁଝିହେଲା। ଅର୍ଥାତ୍ କ'ଣ ନା, 4 × 5 ହେଉଛି 4 × 5 ଯୋଗ, ଧନାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଋଣାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନକୁ ସେହି ଭାବରେ ଅର୍ଥାତ୍ କ୍ରମିକ ଯୋଗ ରୂପରେ ଲେଖିପାରିବା କି? ହଁ, ଅନ୍ୟ କଥାରେ 4 × -5 ଆମେ 4 × -5 ଯୋଗ ଲେଖିପାରିବା, ଯେପରିକି +4 × -5 କ'ଣ ହେବ, 4 × -5 ତାହେଲେ -5 + -5 + -5 + -5 ମାନେ -5 ଆମେ 4 ଥର ମିଶାଇଦେବା, ଏଠି ହେଇଯିବ -10, -5 + -5 ହେଇଗଲା କେତେ, -15 + -5 ତାହେଲେ ହେଇଗଲା -20, ବୁଝିହେଲା। ତାକୁ ସଂଖ୍ୟାର କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେ ଦେଖାଇଦେଲେ, ବୁଝିହେଲା। ଦେଖ ଏକ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଣନ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା, ବୁଝିହେଲା। ତାପରେ ଦେଖ ଘ ଦେଖିବା, ଶୂନ ସହ ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ କରିବା, ବୁଝିହେଲା। ଦେଖ ଶୂନ ସହ ଧନାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜାଣିଛୁ, ବୁଝିଲା। 0 × 2 ଶୂନରେ ଯେକୌଣସି ସଂଖ୍ୟା ଆମେ ଗୁଣିଲେ ଶୂନ ପାଉଛୁ, ଜାଣିହେଲା। ତମେ କ'ଣ ଜାଣିଲେ, ଶୂନକୁ ଯେକୌଣସି ଋଣାତ୍ମକ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଗୁଣନ ଗୁଣିଲେ ଗୁଣଫଳ ଶୂନ ହେଉଛି, ବୁଝିହେଲା। ତାପରେ ଦେଖ ଉମରେ ଋଣାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ସହ ଧନାତ୍ମକ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ, 4 × 3 = 12, 3 × 3 = 9, ସେମିତି 2 × 3 = 6, ଏମିତି ଏମିତି ଚାଲିଲା, ବୁଝିହେଲା। ତ ସେ କ'ଣ କହିଲା, ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଗୁଣନ ସମାନ, କିନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ ଧାଡ଼ିରୁ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଧାଡ଼ିକୁ ଯିବା ବେଳକୁ ଗୁଣୀୟ 1 କମି କମି ଯାଉଛି ଓ ତଦ ଅନୁଯାୟୀ ଗୁଣଫଳ ମଧ୍ୟ ସେହି ଅନୁସାରେ ଗୁଣଫଳ ମଧ୍ୟ କମି କମି ଯାଉଛି, ବୁଝିହେଲା। କ'ଣ କହିଲା, 3 × -5
माइनस तीन गुण माइनस फाइव रुगात्मक विलंब भाव लिखी लिखा जापर बुझेगा मैंने ए और बी दुईटी धनात्मक संख्या कौन लिखे ए गुणन माइनस बी इक्वल टू माइनस ए गुणन बी इक्वल टू माइनस ए गुणन बी बुझेगा। देख चरे कौन देला दुईट ऋणात्मक संख्यार गुणन तो पाँच गुणन माइनस चार माइनस सात गुण छर गुणफल निर्णय करेंगे बर्तमान माइनस चार गुण माइनस तीन गुणफल किपर कर देख माइनस फोर गुणन तीन इक्वल टू ट्वेल्व माइनस फोर गुण टू इक्वल टू माइनस एट माइनस ट्वेल्व प्लस फोर दुईट ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल उक्त संख्या दुईटर जुगात्मक विलम्बर गुणफल बुझे ए और बी दुई धनात्मक पूर्ण संख्या हेल्ले माइनस ए गुण माइनस बी कहे प्लस ए गुण बी कौन जानते माइनस ए रुगात्मक विलम्ब ए एवं माइनस बी रुगात्मक विलम्ब बी तीनोटी बा अधिक संख्या ऋणात्मक संख्यार गुण आम कौन जाने कि दुईट ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक ऋणात्मक पूर्ण संख्या आहरी आम जाचे जे गोटे धनात्मक पूर्ण संख्या गोटे ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक ऋणात्मक संख्या तो गणितज्ञ आर एल कहते प्रथम प्रमाण करते माइनस वन गुण माइनस वन कर प्लस वन बुझे से माइनस फाइव माइनस थ्री माइनस फोर गुण गुण के पाइले माइनस सिक्सटी देख आहरी कौन कहला यहाँ कि आम तीनोटी संख्या मध्य प्रथम दुईट संख्या गुणन करुणफल तृतीय संख्याटी को गुणन करें दुईट ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक धनात्मक पूर्ण संख्या तीनोटी ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक ऋणात्मक पूर्ण संख्या चारोटी ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक धनात्मक पूर्ण संख्या पांचटी ऋणात्मक पूर्ण संख्यार गुणफल एक ऋणात्मक पूर्ण संख्या पॉइंट फाइव पूर्ण संख्या मध्य गुणन प्रक्रिया विभिन्न धर्म दे दीजिए प्रथम है गुणन प्रक्रिया समृद्धि नियम बुझेगा कौन कहला से दुईट पूर्ण संख्यार गुणफल एक पूर्ण संख्या जी ए और बी दुईट पूर्ण संख्या है तो ए गुणन बी मध्य गोटे पूर्ण संख्या है बुझेगा तापर देख खरे कौन कहला गुणन प्रक्रिया क्रम विनिमय नियम पूर्ण संख्या क्षेत्र में गुणन प्रक्रिया कम क्रम विनिमय ए और बी दुईट पूर्ण संख्या हेल्ले ए गुणन बी इक्वल टू बी गुणन ए गुणन क्षेत्र में अवैध नियम ए एक पूर्ण संख्या हेल्ले ए गुणन वन वन गुणन ए इक्वल टू ए अवैध नियम अवैध नियम बोली कहुए एक को गुणात्मक अवैध बोली कहुए पहला ए दुई पूर्ण संख्या हे ए गुणन माइनस वन माइनस वन गुण ए इक्वल टू माइनस ए हम यह ए रुगात्मक विलम्बी तापर देख घर कौन देखा गुणन प्रक्रिया सहयोगी नियम कहला सहयोगी नियम मैंने ए बी सी तीनो पूर्ण संख्या हेल्ले ए गुणन बी गुणन सी इक्वल टू ए गुणन बी गुणन सी जेल सहयोगी नियम पालन कैर तापर देख मुहरे कौन कहला जोग उपर गुणन बंटन नियम कौन कौन ए बी सी तीन टाइम पूर्ण संख्या हे ए गुणन बी प्लस सी इक्वल टू ए गुणन बी प्लस ए गुणन सी बुझे यहाँ है गुणफल बंटन नियम तापर धर कहला ए बी सी यदि पूर्ण संख्या हे ए गुणन बी माइनस सी इक्वल टू ए गुणन बी माइनस ए गुणन सी बुझेगा मुझे देख बंटन नियम साहब शून द्वारा पूर्ण संख्यार गुणन कौन कहला कि ए एक पूर्ण संख्या हेल्ले जदि ए गोटे पूर्ण संख्या हूँ ए गुणन जीरो इक्वल टू जीरो गुणन ए बुझेगा जीरो हो किसी गोटे तीन माइनस फाइव जा प्लस माइनस फाइव ता एक कथा जान फल कौन हम से कह प्लस टू गुणन थ्री माइनस फाइव प्लस प्लस टू गुणन थ्री प्लस माइनस फाइव भिन्न नुहे तेणु तेणु कौन हम तेणु पूर्ण संख्या क्षेत्र में वियोग गुणन बंटन करवा और जोग उपर गुणन बंटन करवा भिन्न कथा नुहे गुणन कार्य को सहज करवा देख बर्तमान देखिए अभ्यास कार्य वन पॉइंट थ्री देख गुणफल करा तीन गुणन माइनस दुई कौन हो माइनस तीन गुणन तीन कल माइनस सिक्स देख माइनस वन गुणन दुई दुई बैस है उत्तर कौन होटा देख माइनसटा बाहर पड़ेगा ए गुणन दुई बैस ब्राकेट तेनालीरला
माइनस दुई बैस बुझे ग देख माइनस चौबीस कौन ना माइनस पचीस कौन हम यहाँ प्लस होगा कि माइनस माइनस प्लस प्लस एपुर बाँ पटू पड़े चबीस गुण पचीस कौन गल छः बुझे देख से कितने सीम्पली करदे घर नंबर माइनस तीन सौ अड़चाश गुण माइनस एक माइनस तीन सौ अड़चाश गुण माइनस एक कौन बटा माइनस माइनस प्लस होगा तीन सौ अड़चाश गुण एक नहींगला प्लस तीन सौ अड़चाश माइनस ट्वेल्व गुण जीरो गुण माइनस सिक्सटीन बुझे कौन जाए माइनस ट्वेल्व गुण जीरो गुण माइनस सिक्सटीन देख जीरो गुण माइनस सिक्सटीन कल जीरो बुझेगा कहीं जीरो जो कौन संख्या में गुण कराया जीरो ही हुए छः नंबर माइनस एट गुण माइनस फिफ्टीन गुणन टेन तेल कौन होटा माइनस एट्टन गुणन माइनस फिफ्टीन ये देख माइनस एट्टन गुणन माइनस फिफ्टीन गुणन टेन होगा कैसे प्लस होगा माइनस माइनस मैंने एट गुणन फिफ्टीन गुणन टेन कल होगा कैसे शहे कोड़े गुणन दस सामान होगा बारश बुझेगा छः नंबर देख अठर गुणन माइनस सिक्स गुणन माइनस फाइव कौन हम अठर गुणन देख ये ब्रेकेट रखीदे माइनस सिक्स गुणन माइनस फाइव मैंने अठर गुणन माइनस माइनस प्लस है छः गुणन पाँच मैंने कहते हैं अठर गुण तीन सामान पाँच सौ चालीस बुझेगा एमती आम समाधान करवा जो देख माइनस टू गुणन माइनस फाइव गुणन माइनस एट देख कौन कर प्लस प्लस करदे माइनस बैस गुणन फाइव गुणन माइनस एट बुझेगा शहे दस गुणन माइनस एट तेने माइनस टाइप पड़ेगा ब्रैकेट माँ बटू होगा कैसे शहे दस आठ उड़े आठ सौ अशी माइनस माइनस आठ सौ अशी बुझेगा तापर प्रश्न देख देगा माइनस वन गुणन प्लस टू गुणन माइनस तीन गुणन माइनस फोर होगा कौन हम देख ये माइनस वन गुणन वन गुणन टू गुणन प्लस थ्री गुणन फोर तो माइनस टू माइनस दुई गुणन बार तो होगा कैसे माइनस होगा दुई गुणन बार कल होगा माइनस चबीस बुझेगा तापर नंबर माइनस सेवेन गुणन माइनस फाइव गुणन माइनस एट गुणन माइनस वन तो यहाँ कौन हो प्लस सेपट पड़े ना सात गुणन एक गुणन ये माइनस माइनस प्लस होगा पाँच गुणन आठ दिन होगा सात गुणन चालीस कल दुई सौ अशी अशी दुई नंबर था सत्यता परीक्षा कर बुझे देख अठर गुणन सात प्लस माइनस तीन इक्वल टू अठर गुण सात प्लस अठर गुण माइनस तीन तो यहाँ है एल एच एस नंबर आर एच एस नहीं प्रूफ कराया देख प्रथम एल एच एस आम देखा एल एच एस कौन है अठर गुणन सात प्लस माइनस तीन तो देखा कौन हो प्लस माइनस माइनस होगा ये गोटे स्टेप से छाड़ देगा प्लस माइनस माइनस होने अठर गुणन सात माइनस तीन होगा कहीं प्लस माइनस माइनस कहते हैं अठर गुण चार बुझेगा अठर चार गुणा कैसे पाइले बास्तरी बुझेगा तुम पाइले तरह आर एच एस देखिए अठर गुण सात प्लस अठर गुण माइनस तीन तेने के अठर शह छब्बीस है माइनस चौवन तरह कटि गुटा के बास्तरी बुझेगा देख आम एल एच एस आर एच एस सामान है कि नहीं तेल आम कौन लिखा अत्यप एक इक्वल टू एत सत्य अटे बुझेगा अति अटे तब देख माइनस फोर गुणन माइनस सिक्स प्लस माइनस थ्री माइनस ट्वेंटी फोर गुणन माइनस सिक्स प्लस माइनस टू ट्वेंटी फोर गुणन माइनस थ्री तो ये देख आम कैलकुलेट करते माइनस ट्वेंटी फोर गुणन होगा माइनस नाइन ट्वेंटी फोर गुणन नाइन कल दुई सौ षोह एट एल एच एस आर एस एल आर एच एस देखा देख ट्वेंटी फोर गुणन सिक्स प्लस ट्वेंटी फोर गुणन थ्री तेनाली होगा कैसे चौरास प्लस सेवेन्टी टू कल दुई सौ षोह दुई सौ दुई सौ मैंने कौन होगा अत्यप एल एच एस कल आर एच उक्ति सत्य आने देख तीन नंबर कौन शून भिन्न जेको एक पूर्ण संख्या ए द्वारा सूचित करागले माइनस वन गुणन ए रुणफल के माइनस वन गुणन ए माइनस एपुट पड़े वन गुणन ए कल हो माइनस ए जदि ए रनात्मक जदि ए रनात्मक हुए बुझेगा ख नंबर देख क्यों पूर्ण संख्या को माइनस वन द्वारा गुणन कले निम्न गुणफल मिल बुझेगा देख उत्तर माइनस वन अधिक तीन टा दे माइनस वन गुणन ए हेल्ला कैसे प्लस प्लस वन गुणन ए ए जदि ए ए ए हुए जदि गुण ए हम तो जदि ए ऋणात्मक संख्या ऋणात्मक संख्या देखिए कहे ए हम चार नंबर देखिए माइनस वन गुणन फाइव टू आरंभ कर गुणन विभिन्न क्रम देख माइनस वन गुणन माइनस वन वन दर्शेगा देख यहाँ देख माइनस वन गुणन फाइव इक्वल टू कहते माइनस फाइव माइनस वन गुणन फोर इक्वल टू माइनस फाइव माइनस माइनस वन इक्वल टू माइनस फाइव प्लस वन बुझे माइनस वन गुणन थ्री इक्वल टू माइनस फोर माइनस माइनस वन इक्वल टू माइनस फोर प्लस वन तो देख एमती एमती चलला एमती करदेब समस्त देखिए सेमती ही सामान होते लास्ट में देखिए माइनस वन गुणन माइनस वन इक्वल जीरो जीरो माइनस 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 वन इक्वल टू जीरो प्लस वन इक्वल टू वन बुझे प्रमाणित होगा कि नहीं
ठार देखिए पाँच नंबर गुणन उपयुक्त नियम व्यवहार कर गुणफल निर्णय कर कहला तो देख करे कौन हम चबीस गुणन माइनस अठचाश प्लस माइनस अठचाश गुणन माइनस चौदह तो ये कौन करा बंटन नियम करवा मैं कौन हम चबीश प्लस माइनस फोर्टिन गुणन माइनस अठचाश मैं दस गुणन माइनस अठचाश बुझेगा मैंने कहते प्लस माइनस कटिगला ना दस हो बुझेगा तो माइनस एपुट पड़े आसा दस गुण सड़चाश कल माइनस चार सौ सतुरी बुझेगा तप देख ख आठ गुणन अठचाश गुणन माइनस पचीस तेनाली कौन आठ गुणन माइनस शहे पचीस हो गला ब्रेकेट गुणन अठचाश सहयोगी नियम तेगला माइनस एपुट पड़े आठ गुणन शहे पचीस गुणन अठचाश ये कहते हैं हजार माइनस हजार गुणन अठचाश तेनालीपट माइनस तो बाहर पड़े आस अठचाश गुणन हजार सामने होगा कैसे माइनस अठचाश हजार माइनस अठचाश हजार गुण बदला पंद्रह गुणन माइनस पचीस गुणन माइनस फोर गुणन माइनस टेन कौन हम पंद्रह गुणन माइनस पचीस गुणन माइनस फोर गुणन माइनस टेन पंद्रह गुणन माइनस टेन गुणन माइनस पचीस गुणन माइनस बर्तन सहयोगी नियम पंद्रह गुणन माइनस टेन गुणन प्लस ट्वेंटी फोर फिर ट्वेंटी फाइव गुणन फोर कल हो फिफ्टीन गुणन माइनस टेन गुणन शहे तेनालीगला के सहयोगी नियम पालन कला फिफ्टीन गुणन माइनस हजार हो गला माइनस पंद्रह हजार हो गला कौन हम देख माइनस पटेस गुणन शह दुई कौन हम माइनस चालीस गुणन शह दुईटा कौन शहे प्लस दुई हो गला कि माइनस चालीस गुणन शहे प्लस माइनस चालीस गुणन दुई बुझे माइनस चालीस तो प्लस माइनस नाइंटी टू तेनाली कहते माइनस चार छः नौ दुई बुझे बंटन नियम से भाई देख वन नंबर आठ गुणन पचास माइनस दुई तेने कम आठ गुणन पचास माइनस आठ गुणन दुई तेने कहते चार सौ माइनस तोले पड़ू तीन आठ चारिटा बंटन नियम उत्तर छ नंबर देख कौन दिला छः पचास गुणन माइनस पैंतीस प्लस छः माइनस छः पचास गुणन पंसठ ये जो कहते माइनस छः पचास गुणन पैंतीस प्लस माइनस छः पचास गुणन पंसठ माइनस छः पचास गुणन ब्रेकेट रेट आम कमन नहीं गले पैंतीस प्लस पंसठ केगला मिसाइल शहे होगा माइनस बाहर को नहींगले छः पचीस गुणन शहे कलगला कैसे माइनस माइनस बासठ हजार पाँच सौ बुझेगा बंटन नियमटा देख छ नंबरटा माइनस सतर गुणन माइनस अंतीस कौन हम माइनस सतर गुणन अंतीसटा कौन ना तीस माइनस तीस प्लस वन आम कर माइनस सतर गुणन माइनस तीस प्लस माइनस सेवेन सेवेन्टीन गुणन वन बुझेगा तेल प्लस सेवेन्टीन गुणन थर्टी प्लस माइनस सेवेन्टीन गुणन वन बुझेगा पाँच दस प्लस माइनस सेवेन्टीन बुझेगा प्लस माइनस माइनस हो जाए पाँच दस सतर गले कैसे होगा चार सौ तेरानबे बुझेगा आंसर पाइल चार सौ तेरानबे देख ज नंबर माइनस फिफ्टी सेवेन गुणन माइनस नाइंटीन प्लस फिफ्टी सेवेन अच्छे कौन हम प्लस फिफ्टी सेवेन गुणन नाइंटीन प्लस फिफ्टी सेवेन गुणन वन बुझेगा तेल हो फिफ्टी सेवेन कमन नहीं गले नाइंटीन प्लस वन हो गला तेना फिफ्टी सेवेन गुणन ट्वेंटी गला तेना कहते एगार सौ चालीस उत्तर बुझेगा छ नंबर प्रश्न आम देखा देख गोटे कोठरी तापमात्रा था चालीस डिग्री सेलसीयस से ही कोठरी शीतलीकरण जंत्र प्रति घंटे में पांच डिग्री सेलसीयस हर तापमात्रा कमाई पारे दस घंटा पर तार तापमात्रा के कौन हम उत्तर कोठरी तापमात्रा चालीस डिग्री थी तो शीतलीकरण जंत्र प्रति घंटा पांच डिग्री हर कम तेनाली दस घंटे कम के दस गुण पाँच डिग्री सेलसीयस एकल्टी गला पचास डिग्री सेलसीयस कोठरी तापमात्रा के चालीस डिग्री माइनस पचास डिग्री मैंने होगा माइनस दस डिग्री बुझेगा सात नंबर देखा कौन दे जेस जेम्स घर पाख दे गोटे रास्ता पूर्व पश्चिम लंबी जेम्स थे घर को बाहर साइकिल जुगे पूर्व दिग को आठ किलोमीटर जा क नामक स्थान में पहुँचला तो कठार पश्चिम दिग को बार किलोमीटर जा ख स्थान से पहुँचला तो आम देखा क नंबर जदि जेम्स घर ठार पूर्व दिगरे अवस्थित स्थानगुड़िक धनात्मक संख्या और पश्चिम अवस्थित स्थानगुड़ी ऋणात्मक संख्या द्वारा सूचित करे जिते क ख और ख स्थान अवस्थित सूचा क और ख स्थान अवस्थित को सूचापी के संख्या व्यवहार करा ख नंबर कौन कर स्थानी प्लस टेन द्वारा सूचित हुए और ख स्थानी माइनस सिक्स द्वारा सूचित हुए तेब क स्थान तेब कहला
स्थान के दिगरे ख स्थान अवस्थित कौ ख स्थान मध्य दूरता कहते बुझे आम गोटे गोटे कर आलोचना कर देख उत्तर प्रथम कौन हम जेम्स पूर्व को आठ किलोमीटर जा क ठारे पहुँचला बुझेगा देख ये जीरो रहा क एटा ख पूर्व को से आठ किलोमीटर गला बुझे मैंने आसला एम आठ किलोमीटर गला जैक से कटारे पहुँचुच्छे बुझेगा तापर से कौन कहला यहाँ है ये जो ये बारह किलोमीटर बुझेगा तो देख नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट बुझेगा हाँ मुझे देखे दे तरह ए रोत्तर कौन हम देख क नंबर उत्तर हम जीरो जदि जेम्स घर हे तेज पूर्व को क स्थान टी प्रोजेक्ट द्वारा सूचाऊ पुनश्च क रु ख पर्यंत बारह किलोमीटर होती घर ठारू बाम को ख रर स्थानक आठ माइनस बार सामान चार सूचाइब बुझेगा खेला तार उत्तर एटारे कौन कहला से मन रखा हे कि जेम्स घर रानाक शून द्वारा सूचित कर बुझेगा देख ख नंबर उत्तर देखा जदि क स्थान टी प्लस टेन द्वारा सूचित हुए और ख स्थान टी माइनस सिक्स द्वारा सूचित होगा तेज क स्थान पश्चिम दिगरे ख स्थान अवस्थित तेणु क ख मध्य दूरता कैसे टेन प्लस सिक्स इक्वल टू षोह किलोमीटर बुझेगा तो आठ नंबर देगा शून्य स्थान उपयुक्त पूर्ण संख्या बसा जब ठीक हे माइनस फाइव रे आम के गुणवा जमीक हो फोर्टी देखिए डायरेक्ट मुझे उत्तर कहीदेला ते कहीं कह तो माइनस फाइव गुणन माइनस इक्वल टू फोर्टी सेम प्लस एट गुणन माइनस ट्वेल्व इक्वल टू माइनस नाइंटी सिक्स ख सेवेन गुणन माइनस नाइन इक्वल टू माइनस सिक्सटी थ्री घटा कौन हम घटा हम माइनस नाइन गुणन माइनस इलेवेन इक्वल टू नाइंटी नाइन बुझेगा